चलो बेटा जाओ जाओ, कम से कम 2 लोगों को निपटा कर आना। चलो भाई। कबड्डी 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 कबड्डी। साला तुमको बोले थे कि जाकर 1-2 को मार के आओ, तो तुम साला खुद ही मरे जा रहे हो। कौन है? कबड्डी कबड्डी। अब इस बार हम जाते हैं और सबको निपटा के आते हैं। अच्छा। एक बार हमका और जाने दो बस। और अभी तो कबड्डी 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 कबड्डी। चलो भाई। भैया ये कुणाल जी का घर कहाँ पड़ेगा? जी भैया मैं ही हूँ कुणाल, बताइए। ओ एक्चुअली आपका ज्वाइनिंग लेटर आया था लोको पायलट का। अरे वाह बेटा, तुम तो हमारा नाम रोशन कर दिए। और ये किस साला बैठा है नशेड़ी, पूरा दिन खांसते रहता है। लाइए भैया को हम ज्वाइनिंग लेटर दे देते हैं। अबे साले, नीचे से भी तुम ज्वाइनिंग लेटर ले सकते थे। ये लो। अरे भैया उसको नहीं देना था। अरे बेटा जल्दी लेटर उससे छीन। भारी मिस्टेक हो गया सर। अरे पापा पकड़िए इसे, नहीं तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। और अभी तो रुको। बेटा लेटर तो आधा फट गया। रोम रोम भाइयों। अबे साले, साला हमेशा खांसता कूदता रहता है। आज मेरा दामाद पहली बार घर आने वाला है, कहीं उटपटांग हरकत किए तो बहुत मार मारेंगे, कसम से बता दे रहे हैं। अरे जीजा, जीजा आए जीजा। जीजा नमस्ते। अरे दामाद जी गलती हो गया। हे तू, जीजा जी का अपना साइकिल लेके आओ। चलिए दामाद जी। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अरे यार ससुर जी, अगर ऐसे स्वागत करना था तो बता देना चाहिए था, नहीं आते हम। अरे दामाद जी गुस्साइए मत, जीजा साले तो इतना मजाक चलता रहता है। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो। हट साला, हम नहीं रुकेंगे, हम जा रहे हैं वापस घर। चलो बेटा बॉलिंग और बॉलिंग। चलो भाई, देखो अब मैं क्या कर। अबे यहाँ कहाँ पहुँच गए? बॉलिंग कराओ। बड़े खतरनाक लोग हैं। कौन है? साला तुम तो मरे जा रहे हो खांसते खांसते, घर से दवाई खा के आना चाहिए था तुमको। जाओ उधर जाके बॉलिंग कराओ। ये कैसे हो गया? ये आउट है। हाँ साला हम नहीं खेलेंगे, खांसी की दम पे चीटिंग कर रहा है। बेटा खेलना तो पड़ेगा, तुम बल्लेबाजी किए हो तो वो भी करेगा। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। रहा नहीं जाता। सारी बात।